हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक रिचार्जेबल मिनी ड्रिल मशीन। इसे कैसे बनाएंगे इसकी पूरी डिटेल मैंने इस वीडियो में दी है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड। फ्रेंड्स, इस ड्रिल मशीन के कनेक्शन बहुत ही सिंपल है। हमने इसके कनेक्शन एकदम पैरेलल में करे हैं कि लाइट के भी हमने डायरेक्ट कनेक्शन 12 वोल्ट बैटरी होल्डर से और मोटर के भी हमने अलग अलग इसके कनेक्शन किए हैं।
फ्रेंड्स हम इस लिथियम आयन बैटरी को हम सेपरेटली निकाल के हम इन्हें दोबारा चार्ज करके हम इन्हें दोबारा यूज भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करना भी मत भूलना और चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लेना। तो नाउ इट्स टाइम टू गुड बाय, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।